हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। देखिए, हमारे यहाँ सिद्धार्थनगर यूपी में तराई क्षेत्र में बारिश ना होने की वजह से बोरवेल से पानी चला रहे हैं। जो थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा है, बहुत टाइम लग रहा है धान की रोपाई करने में। बहुत मुश्किल से हो रहा है पानी। देखिए, ये नेपाल के किनारे करीब है। बहुत मुश्किल से खेत में पानी चल रहा है। देखिए, बहुत थोड़ा थोड़ा आता है। बोरवेल से आ रहा है। बोरवेल वहाँ दूर पे है। देखिए, एक वहाँ है, एक वहाँ से आ रहा है। देखिए, तो ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब और प्लीज़ सपोर्ट करिए।